इस हेलीकॉप्टर के ऊपर का पंखा ही नहीं घूम रहा तो ये उड़ कैसे रहा है। ऐसा एक बार नहीं बल्कि कई बार देखा जाता है कि हेलीकॉप्टर बिना ब्लेड घुमाए ही उड़ रहा है। दरअसल ये कोई मैट्रिक्स का ग्लिच नहीं बल्कि स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट का कमाल है। ऐसा तब होता है जब हेलीकॉप्टर के पंख की रोटेशन स्पीड और कैमरा के FPS एकदम सेम हो जाते हैं, जिसे देखकर ऐसा लगता है कि हेलीकॉप्टर के पंख सच में रुके हुए हैं, पर एक्चुअल में वो बहुत तेजी से घूम रहे होते हैं। और इस इफेक्ट को आपने जाने अनजाने में कई बार देखा होगा।